हे गाइस, आज हम जानेंगे सीतोपलादी चूर्ण के फायदे के बारे में। आप लोग जानते हैं सीतोपलादी एक आयुर्वेदिक चूर्ण है जिसको कई सारी कंपनियां मैन्युफैक्चरिंग करती है, जैसे डाबर, पतंजलि और झंडू जैसी कंपनियों का भी ये देखने को आपको मिल जाता है। इसका यूजेस जो होते हैं दोस्तों, वो आपके अर्टिया इन्फेक्शन के लिए यूजेबल होता है, जैसे कि कफ हो रहा है, सूखी खांसी हो रही है, बलगम वाली खांसी हो रही है, गले में दर्द हो रहा है, टॉन्सिल हो रहे हैं, यहाँ तक कि अगर आपकी बहुत सारी पुरानी खांसी है तो भी इसका यूज़ किया जा सकता है। एसिडिटी हो रही है, आपकी भूख नहीं लगती है, बदहजमी हो जाती है, अपच होना, हाथ पैरों में जलन होना, थकावट या सूखा रोग जैसी कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है। इसको दोस्तों मुख्य यूज़ करने का जो तरीका होता है वो लेप बनाकर शहद के साथ इसको चाट कर खाया जाता है। लगभग 60 ग्राम का आपको 100 से 120 रुपये का अराउंड देखने को मिल जाता है ऑनलाइन स्टोर में, और मेडिकल स्टोर में आसानी से उपलब्ध भी आपको देखने को मिल जाता है। ये काफ़ी अच्छा एक आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स है अगर आपकी खांसी नहीं जा रही है तो इसके लिए आप इसको यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। ऐसे ही हेल्थ भरी जानकारी के लिए हमारे मेडिकल जानकारी शॉर्ट्स को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।